स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube चैनल मेडिसिन कॉर्नर में। दोस्तों आज हम आपके सामने रिव्यू लेकर आए हैं कोरेक्स DX सिरप का, जो कि खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। कैसे इस्तेमाल करते हैं, किस खांसी में इस्तेमाल होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी दबा लें, ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों ये कोरेक्स सिरप जो है ये बहुत पुराना ब्रांड है, लेकिन इसमें पहले कोडीन आता था, जिसका लोग गलत इस्तेमाल करने लगे थे। लोग इसे नशे में इस्तेमाल करने लगे थे, जबकि कोई भी दवा बनती है वो नशे के लिए नहीं बनती है, वो किसी मर्ज़ में फ़ायदा पहुंचाने के लिए बनाई जाती है। तो इसको नशे में इस्तेमाल करने लगे थे। तो कंपनी ने अभी क्या किया है, कंपनी ने इसके साल्ट चेंज कर दिए हैं। कंपनी ने इसमें साल्ट डाले हैं डेक्स्ट्रोमिथोर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोरफेनिरामिन मैलिएट। ये इसमें साल्ट डाले हैं जिनसे नशा नहीं होता है। दोस्तों क्लोरफेनिरामिन मैलिएट, इससे हल्की फुल्की नींद तो ज़रूर आती है, लेकिन वो नशा नहीं होता है जो पहले लोग इसको इस्तेमाल करके इससे नशा करते थे। तो दोस्तों अगर हम इसके यूज़ की बात करें, ये किस चीज़ में यूज़ होता है। दोस्तों ये ड्राई कफ में इस्तेमाल किया जाता है, ड्राई कफ के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल किया जाता है ये। और ये गले में अगर इरिटेशन है और छींकें आ रही हैं आपको, या रनिंग नोज़ है आपकी, तो उसमें ये कारगर होता है। दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स की अगर हम बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट्स कुछ ज़्यादा नहीं है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स अपसेट स्टोमक, यानी आपके पेट में थोड़ी परेशानी हो सकती है, या फिर थोड़ा स्लीपीनेस, क्योंकि इसमें एक साल्ट जो ये डाला गया है इससे हल्की सी नींद आती है। तो दोस्तों मैं आपको मशवरा दूंगा, आप इस सिरप को लेने के बाद ड्राइविंग या बाइक राइड ना करें और ज़्यादा काम से बचें, आराम करें। इस सिरप को लेने के बाद आप आराम करें। तो जैसे कि हमने बात की दोस्तों, ये सिरप 2 साल्ट से मिलकर बना है। क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट, जो कि एक एंटी एलर्जिक है, जो खांसी को कम करने में मदद करता है और जो गले में एलर्जिक कंडीशन होती है उसको ठीक करता है। उधर ही दोस्तों जो दूसरा इसमें साल्ट है डेक्स्ट्रोमिथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड, वो कफ सप्रेसेंट है, यानी कि वो खांसी को धीमी करता है, हल्की करता है। हमारे ब्रेन में सभी चीज़ों के अलग अलग सेंटर होते हैं दोस्तों। इसी तरह हमारे ब्रेन में कफ का भी एक सेंटर है। तो ये सिरप उस ब्रेन में हमारे उस कफ के सेंटर पे जाके असर करता है, जो कि कफ को सप्रेसेंट करता है, जिससे हमें खांसी कम हो जाती है। दोस्तों अगर इसकी MRP की हम बात करें तो इसकी MRP लगभग 110 रुपीज़ होती है फॉर 100 ml। दोस्तों काफ़ी अच्छा ब्रांड माना जाता है, फाइज़र कंपनी द्वारा बनाया गया है। और दोस्तों मैंने आपको इसके साइड इफ़ेक्ट बताए, लेकिन उसके साथ साथ आपको कुछ चीज़ों का ख्याल रखना है। जैसे अगर आपको 7 दिन के अंदर खांसी ठीक नहीं होती है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, या दोबारा खांसी आपको होती है फिर भी आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, या आपको ये खांसी बुखार के साथ होती है, या रैशेस होते हैं, या सर दर्द होता है और बार बार सर दर्द होता है, तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, अपने डॉक्टर से सलाह लें। तो अगर आपको इस तरह के इंडिकेशंस नज़र आते हैं तो दोस्तों ये एक सीरियस कंडीशन हो सकती है, तो आपको इसका ये ख्याल रखना है। तो दोस्तों ये थी हमारा आज का रिव्यू कोरेक्स DX सिरप के बारे में। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें वीडियो को।
तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद, धन्यवाद।